फाइनाली मो पाक आस सारी कैनन EOS M50 Mark II मिररलेस कैमरा जोटा कि अमेजन रु मगई मत आज डेलीवरी सारे तो चलो बेसी डेरी न करी अनबॉक्सिंग करूँ और देखीदेव तो बॉक्स रे कौन कौन देती तार किसी की फीचर विषय मुझे कहीदेवी वीडियो को स्टार्ट करें पूर्व मो विषय जानी मुझे सिद्धांत आप देखते योर ब्रो जब मो चैनल नुआ अच्छे जल्दी सब्सक्राइब कर दिखाँ पाखे बेल आइकन अच्छे प्रेस कर दिखाँ। ये हूँ से बॉक्स जोड़ा कि अमेजन तरफ आसी ये भाई ये आमर आसीला Canon EOS M50 Mark II बॉक्स भितर पेटी भितर किसी ना ओनली ये वाला पेपर प्लस ये आप तार जो स्लीव जोड़ा कि प्राइस GST ये सब आप मेंशन था तो या साइड कर दो तो या जल्दी से हमें अनबॉक्सिंग करूँ तो या जल्दी से हमें अनबॉक्सिंग कर देखी दूसरी या भीतर एक्चुअली अच्छी कौन तो भाई या भीतर भाई कौन अच्छी चेक करना तो साइड आपन मेंशन भी अछि तार EOS M50 Mark II जोटा कि फरके आपन आस जीव 24 तो स्पेसिफिकेशन किसी लिखि जेमती वाईफाई पाक में सर्टिफिकेट देछि तो देखि देबो एक्चुअली कौन कौन अच्छी तो बॉक्स रे आपन सैंपल जेमती थाए सब बॉक्स भलिया एते में आपन किछि मैनुअल बुक्स देछि आपनकर किछि आपनकर तार मैनुअल बुक्स ये आर सब अछि आपनकर देन या भीतर आपनकर पैकेज रे आपन पाई जिबे ओ ता आपनकर हैंडल जोटा कैमरा रो देन आपनकर ओरिजिनल कैमरा जोड़ा तार बॉक्स रे चार्जिंग केबल जो बैटरी चार्जिंग पे हाँ ये तार आप चार्जिंग केस बैटरी चार्जिंग केस तो टोटल 8टा आइटम तो लिखी बोधे 1 2 3 4 5 वाला बैटरी आप पाइबे छोटी आइटम ताल लिखी तो ये आप तार लेंस तो एक छाड़देले बाकी बॉक्स रे आप एम्प्टी बॉक्स किसी ना बॉक्स पे भी साइड कर देबू तो सिंपल सा ये आपंकर तार केबल जमी मुझे कहली आपको केबल चार्जिंग पोर्ट तो या जल्दी से टिके रैप तार खोलिकी जोटा कि जरी रैप अच्छे पैकेजिंग ठीक ठाक लगुच भी तो या जल्दी से तो जरी रैप खोलिकी देखीदेबू तादेह केमी तार कंडीशन कौन केमती अच्छी तो ये बबल रैप को आम साइड करूँ जोटा कि मेंशन अच्छी ये वाला देखिए Canon EOS तो जोड़ा एठी आपको मेंशन अच्छी Canon EOS M50 Mark II तो इतरे आपनकर सब बटन आपको आसीजिवो तो प्लस ये आपको फीचर वाला किसी की फीचर आपन जेमति डिस्प्ले रे देखि पारुथबे ए सब आपन की फीचर इतरे पाई परिबे जेमति आपनकर मिररलेस कैमरा आपन जेमति जानछे DSLR टू टिके बेटर रहउची इतरे आपन मिररलेस कैमरा आसीजिवो प्लस आपन ऊपर सेटअप रे आपनकर जो माइक आउ एक्स्ट्रा आपनकर जदि किसी फ्लैश लगुछ सेतर ता सेटअप आसीजिवो ये वाला आपनकर तो ये आपन जेमति डिस्प्ले आपनकर टच पैड डिस्प्ले सह आसे तो चाकू जल्दी से टिके हम बैटरी तो ये प्लस आपनकर मूवेबल मध्य रहउछ आपन चाहिले फ्रंट मध्ये किछ करि परिबे देखि पारुथबे तो इतर आसीजिवो आपनकर लेंस जोटा कि अछि 15-45 mm जोटा कि सिंगल लेंस संग्रह ये बॉक्स रे ही आसे तो यार डुअल लेंस आसे नहीं तो अपन चाहे अमेजन या फ्लिपकार्ट पे चाहे परचेस कर पारे बाकी एबे तो बोधे आउट ऑफ स्टॉक ही थिबो तो मु जाऊ लकी जाऊ मिली गला गोटे तो ये अपन तार लेंस आजीबो जोटा कि 15-45 अछि 15 हां हां आजीबो जोटा कि पाखापाखि संग्रे ठीक ठाक अछि तो याकू जल्दी से हमें देखि दबु तो सिंपल से याको आपको एसआई ओपन करने पड़ो देन ओपन कले आपको कैमरा ये वाला रोच याको आपको ओपन करने पड़ो सामना रू तो ये कवर सब आप काढ़ा देन आपको लेंस को किसी यही टाइप आपको सेट होगा पर ये फ्रंट रे आपंकर अच्छी ताको काढ़ी पारे तो देन याको आम देखीदेबू तो बैटेरी जो तले पटे बैटेरी मेमोरी इंस्टॉल ये वाला तले आप आसो तार या जस्ट पुशअप करूँ ये बाहर देन तार बैटेरी ये वाला तो बैटेरी को आम बैटरी के भी रफ काढ़ी देबू बॉक्स रखीदेबू ये वाला बैटरी ऊपर कवर अच्छी मे भी तार किसी प्रोटेक्शन पाई तो ये भी साइड रे था बैटरी केते चार्ज हो देखीदेबू तो ये वाला बैटरी को इंसर्ट करने पड़ो जोटा कि तार बैक साइड रे अच्छी तो आप आराम से इंसर्ट ताको करि परिबे इजीली
किसी असुविधा नहीं इजिली इंस्टॉल करके रखी पारे। तो फाइनाली एथरे मु बैटरी तो इंस्टॉल कर सारी तो ये आप ऑन ऑफ स्विच अच्छी तो ये आप ऑन ऑफ करेंगे देखिपे तो या ऑन जब मुझे ऑन कलापर आप ये वाला ऑप्शन देखेबो। ये ऑप्शन कौन पाई देखो आप से जो लेंस लगी ताकू आपंकर कि पुश करके पड़े यही टाइप किसी तो पाखापाखि देखिपे कैमरा क्लारिटी केमती कौन अच्छी तो तो किसी शूट करना या फोटो उठे ना तो ये मेमोरी ही इंस्टॉल कराया पड़ो देन जहाँ भी आप चाहिए तो से चल पारे। तो ये आपंकर अच्छी चाहते जब कि ब्लॉगिंग का करने सी करेंगे तो आप आराम से फ्रंट टू करेंगे। ये वाला आपंकर बस आज ये तो ये जहाँ सुट पुट हल्ला तो मुझे देन जहाँ भी आपको वीडियो अपलोड करी यही कैमरा भी अपलोड करने पड़ो। तो देखीदेव आगो पिक्चर कौन कौन केमती प्रॉब्लम आसूँ या केते क्लारिटी आसू मोबाइल टू बेटर या मोबाइल टू खराब हो ऑब्वियसली मोबाइल तो बेटर रहिबो। तो चेक करदेबू या विषय भी आम सब स्पेसिफिकेशन देखला परे। तो वीडियो जब भल लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें भूलिए ना। जब मो चैनल नुआ आसन जल्दी से सब्सक्राइब करदेवे। टाटा।